मेरे कहने पे एक बार ये चिकन पकोड़ा की रेसिपी अपने घर पे ट्राई करिएगा। रेस्टोरेंट और ढाबा डालना छोड़ दोगे आप। उसके लिए यहाँ पे हमने चिकन ले लिया है, उसमें 1 टेबलस्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाल दिया है। अब हम इसमें हल्दी, नमक, लाल मिर्च, गरम मसाला डाल देंगे। नमक मैंने बाद में ऐड किया है क्योंकि मैं भूल गया था, आप स्टार्टिंग में ऐड कर दीजिएगा। साथ ही साथ यहाँ पे बेसन ऐड कर दिया और 1 अंडा डाल दिया है। अब इन सभी को अच्छे से मिक्स करने के बाद 1 घंटे तक मैरिनेट कर लेंगे। 1 घंटे मैरिनेट करने के बाद जो है सबसे पहले हम चिकन जो है लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे। इससे क्या होगा, हमारा चिकन जो रहेगा अंदर तक पकेगा। फिर जैसे ही जब हमारा चिकन पक जाए तो हम इसे हाई फ्लेम पे फ्राई करके क्रिस्पी कर लेंगे। तो इस तरीके से हमारे घर में कोई पार्टी ओकेज़न होता है तो बन के तैयार होता है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, फॉलो और सब्सक्राइब जो है वो कर लीजिएगा।